رحم الله من قرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صاحب الحوض والكوثر والتاج والمغفر والخطبة والمنبر والوجه الأنور والخد الأقمر والجبين الأزهر والحسب الأطهر والنسب الأشهر النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الأبطحي البتي التهاومي الحجازي العربي الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد مولانا مولى الكونين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الداعين إلى سبيل الله بالحكمة وبالموعظة الحسنة قادة الأمم أولياء النعم معدن الرحمة سيما بقية الله الأعظم مولانا حجة ابن الحسن العسكري اللهم صل على محمد. أما بعد، فقد قال الله تعالى وتبارك في قرآن المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنما يتقبل الله من المتقين. إك صلوات پر دے محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حضرات، یہ آیہ کریمہ، جس آیہ کریمہ کے ذیل میں ہم لوگوں کی گفتگو پانچویں مرحلے میں، چھٹے مرحلے میں داخل ہو رہی ہے، آج چھ محرم کی تاریخ ہے، اور رفتہ رفتہ ہمارا سلسلہ گفتگو جو ہے وہ اختتام سے بہت قریب اور قریب تر ہوتا چلا جا رہا ہے. آپ مستحضر ہوں گے کہ جس آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی ہے، اس آیت میں خداوند عالم نے ایک فیصلہ اپنی طرف سے دو ٹوک لفظوں میں تمام عالم انسانیت، خصوصاً وہ لوگ کے جو لا الہ الا محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں، ان کے لیے سنا دیا ہے کہ انما یتقبل اللہ من المتقین، کہ اللہ جو کچھ قبول کرتا ہے وہ صاحبان تقویٰ سے قبول کرتا ہے. اور صاحبان تقویٰ کی ڈیفینیشن اور ان کی تعریف قرآن متعدد مقامات کے اوپر بیان کر چکا ہے کہ متقی کسے کہا جاتا ہے، صاحب تقویٰ کسے کہا جاتا ہے، کہ جس کا خلاصہ یہ نکل کے آتا ہے کہ تقویٰ صرف زبانی جمع خرچ کا نام نہیں ہے، بلکہ تقویٰ اس وقت تک انسان متقی نہیں بنتا جب تک کہ جو کچھ جانتا ہے اس کو پریکٹیکلی انجام نہ دے دے، یعنی جب تک تھیوری پریکٹیکل کے مرحلے سے نہ گزر جائے اسے تقویٰ نہیں کہا جاتا. ایمان اور تقویٰ کے درمیان میں ایک بنیادی فرق یہی ہے کہ ایمان کا تعلق دل سے ہے، ایمان کا تعلق زبان سے ہے. یہ اور بات ہے کہ مولا کائنات نے ایک مقامات کے اوپر تین مرحلوں کو جمع کیا ہے ایمان کے، کہ ایمان مکمل کب ہوتا ہے. اگر دل میں یقین ہے تو ایمان ہے، لیکن وہ کامل ایمان نہیں ہے. ایمان کے معنی آپ جانتے ہیں، میں ہر سال تقریباً اس بات کو بیان کرتا ہوں اور اس سبجیکٹ کے اوپر گفتگو کرتا ہوں کہ ایمان یعنی کسی چیز کے اوپر یقین حاصل کر لینا، کسی چیز کے اوپر اعتقاد پیدا کر لینا، لیکن ہر یقین اور ہر اعتقاد کو ایمان نہیں کہا جا سکتا، بلکہ ایمان کے لیے شرط یہ ہے کہ اس کے بیک اپ میں لاجک ہونا چاہیے، اس کے بیک اپ میں دلیل ہونا چاہیے،
जो चीज़ आप मान रहे हैं उसके लिए आपके पास उस चीज़ को मानने के लिए प्रूफ होना चाहिए। जब तक लॉजिक ना हो, जब तक यकीन ना हो, जब तक दलील ना हो, जब तक उसका कोई प्रूफ ना हो, तो वो हठधर्मी तो कही जा सकती है, ईमान नहीं कहा जा सकता है। वो ये एक उनवान होता है कि हमारे बाप दादा करते आ रहे हैं तो क्या वो गलत थे। तो आम तौर पे हमारा और आपका तरीक़ाकार यही होता है कि हम और आप अपनों को मासूम समझते हैं, और ये हमारी जिसे कह लिए कि ज़ाम नाक़िस में ये बात पाई जाती है कि वो कोई गलती कर ही नहीं सकते, उनसे कोई ख़ता हो ही नहीं सकती, वो कभी गलत कुछ कर ही नहीं सकते। उन्होंने जो कुछ किया वो सही है, उन्होंने जो कुछ किया वो परफेक्ट है, और इसी परफेक्शन का इंसान के लिए किसी इंसान का परफेक्ट मानना ही सबसे बड़ी ख़ता है, सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि परफेक्शन कुछ होता ही नहीं है। अगर देखा जाए तो परफेक्शन कुछ होता ही नहीं। हम और आप कुछ भी हो जाएं, एक जहत, दो जहत, एक तरफ से, दो तरफ से परफेक्ट हो सकते हैं, लेकिन कायनात का कोई इंसान ऐसा नहीं मिलेगा कि जो हर एतबार से परफेक्ट हो और हर जहत से परफेक्ट हो, नामुमकिनात में से है। अगर एक तरफ से परफेक्ट होगा तो दूसरी तरफ से कोई ना कोई कमी उसके अंदर पाई जाएगी, वो परफेक्शन आ ही नहीं सकता, ये नामुमकिनात में से। तो जब ये हम तस्लीम कर रहे हैं कि ख़ता, गलती, इश्तबाह किसी भी इंसान से हो सकता है, तो अब इस बात को मानने में हमें क्या कबाहत हो सकती है कि हमारे बुज़ुर्ग भी गलती कर सकते हैं, उनसे भी ख़ता हो सकती है, उनसे भी सहव निसियान हो सकता है, इसको मानने में कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है। कि जब हमने ये तस्लीम किया कि कायनात को कोई इंसान भी ऐसा नहीं है जिसे ख़ता ना हो, किसे गलती ना हो, हाँ अलबत्ता चूँकि अल्लाह ने इंसान को पैदा किया था तो पैदा तो हर इंसान को अल्लाह ने नाक़िस ही किया है, कमाल के साथ किसी को नहीं पैदा किया। अलबत्ता जिसे भी पैदा किया है उसको उसके अंदर कमाल तक पहुंचने की सलाहियत ज़रूर रख दी है, पैदा नाक़िस किया है। वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमूना शया, कि हमने तुमको तुम्हारी माओ के पेट से इस आलम में निकाला कि तुम कुछ नहीं जानते थे, यानी जाहिल थे, कुछ भी नहीं जानते थे, लेकिन हमने तुम्हारे लिए ये एहतमाम किया है कि हमने तुम्हें जाहिल ज़रूर पैदा किया है, लेकिन हम तुम्हें जाहिल रखना नहीं चाहते, हम तुम्हें जाहिल देखना नहीं पसंद करते, लिहाजा तुम्हारे अंदर वो सलाहियत, वो एबिलिटी, वो क्वालिटी रख दी कि तुम अपनी जहालत को इल्म में बदल दो, और जहालत से चल करके इल्म की उन मंजिलों पे पहुंच जाओ कि सारी कायनात तुम्हारे लिए मुसख़र हो जाए और तुम्हारे कुदरत, तुम्हारे दस्त अख्तियार में आ जाए कि अब तुम जैसे चाहो इस दुनिया को इस्तेमाल कर सकते हो, कायनात की दूसरी मखलूकात के ऊपर तुम्हारा वो तसल्लुत हो जाए। और ये कैसे होगा उसका प्रोसेस भी खुदा बंदे आलम बयान कर रहा है कि हमने हर शय तुम्हारे लिए पैदा की है, लेकिन इसको अपने अपनी ज़रूरत के लिए और अपने काम के लिए इस्तेमाल करने के लिए तुम्हें उस शय की ज़रूरत है कि जिस शय को इल्म कहा जाता है। जब तक वो ना आएगा तब तक तुम इस दुनिया में एक जानवर से ज़्यादा मजबूर हो, एक हैवान से ज़्यादा मजबूर मखलूक का नाम है तुम इंसान। अगर वो प्रोसेस इंसान अंजाम न दे और उन सलाहियतों का इस्तेमाल इंसान न करे और उन क्वालिटीज़ का, उन एबिलिटीज़ का इंसान इस्तेमाल न करे कि जो अल्लाह ने इंसान को दी हुई है, तो हमने बेशक तुम्हें जाहिल पैदा किया लेकिन तुम्हारे लिए एक उनवान रखा है कि रफ्ता रफ्ता तुम जहालत के अंधेरों से निकल करके ईमान के उजालों में पहुंच जाओ और वो इल्म पालो, वो इल्म हासिल कर लो कि जिस इल्म की मेराज तक हम तुम्हें पहुंचता हुआ देखना चाहते हैं। तो ये एक उसूल होता है। तो अब ईमान का मामला क्या है? तो ईमान, मैं अपनी बात की तरफ वापस आऊं कि ईमान उस वक्त तक ईमान नहीं कहा जा सकता जब तक के वो लॉजिक के साथ ना हो, जब तक के वो दलील के साथ ना हो। और ये याद रखिएगा कि हठधर्मी को तोड़ा जा सकता है, माँ बाप की तकलीद पे होने वाले अमल को रोका जा सकता है,
लेकिन जिस चीज को हमने ईमान के साथ, दलील के साथ, प्रूफ के साथ, लॉजिक के साथ समझा हो, उस अकीदे से किसी को फिराना यह तकरीबन नामुमकिन है। चूंकि वो ईमान रखता है, चूंकि वो उसके पीछे प्रूफ रखता है, दलील रखता है। अब अगर आपको उसके ईमान से उसे रोकना होगा तो उससे बड़ा प्रूफ देना पड़ेगा, उससे बड़ी लॉजिक पेश करनी पड़ेगी। और जब वो लॉजिक आएगी तब हो सकता है कि वो इस हवाले से सोचने पे मजबूर हो जाए। और ये याद रखिएगा कि इंसानों की जो डिफिनेशन बयान की गई है, इंसान की खसूसियत बयान की है, तो अरबी जबान का एक मकूला है कि नहनु अबनाउ दलील, यानी हम लॉजिक के गुलाम हैं, हम लॉजिक के गुलाम हैं, हम प्रूफ के गुलाम हैं। आप हमें लॉजिक देते चले जाइए, फिर आपको कोई बात हमसे जबरदस्ती मनवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि जैसे जैसे आप लॉजिक पेश करते चले जाएंगे हम आपकी बात को तस्लीम करते चले जाएंगे। और इस लॉजिक को समझने के लिए जो पैराया अल्लाह ने दिया है, जो मीजान, जो तराजू हमें दिया है, वो है इंसान की अकल। और ये याद रखिएगा कि ये एक अकल जो है इंसान की, वो एक ग्रोथ करती रहती है, आगे बढ़ती रहती है। और जो शय इंसान की अक्ल को ग्रोथ देने में, आगे बढ़ाने में मुआविन होती है, बल्कि नेसेसरी है और जरूरी है, उसी का नाम है इल्म। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले। ये तवहीद मैंने सोचा कि आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं और जल्दी जल्दी बात को अपनी मंजिल की तरफ लेकर के आऊं। तो खैर, गौर कीजिएगा, तो ये प्रोसेस है कि अल्लाह ने इंसान को जब पैदा किया तो कुछ नहीं जानता था, ला तअलमून शया। आप देखिए कि दो तरह का वजूद अल्लाह ने इंसान को अता किया है, एक जिस्म है और एक रूह है कि नहीं। वो जिस्मी एतबार जब पैदा होता है ना, तो वो जिस्मी एतबार से भी कमज़ोर होता है, फिज़िकली भी कमज़ोर होता है, मेंटली भी कमज़ोर होता है, रूही तौर के ऊपर भी वो कमज़ोर मखलूक का नाम है। जिस्मी भी कमज़ोर है और मेंटली और रूही भी कमज़ोर मखलूक का नाम है इंसान। जिस्म कितना कमज़ोर, इतना कमज़ोर है हमारा जिस्म कि अगर एक चूटी बैठ जाए, जब हम पैदा हुए एक चूंटी बैठ जाए और वो काटती रहे, तो बच्चा रो तो सकता है लेकिन इतना इतना पावर भी उसके पास नहीं, इतनी ताकत भी नहीं कि उस चूंटी को अपने हाथ से हटा सके। वो रोता रहेगा और मदद का तलबगार होगा अपने माँ बाप से कि वो उसकी इस मुसीबत को दूर कर सकें। इतना कमज़ोर अल्लाह ने इंसान को पैदा किया है। और मेंटली और जहनी एतबार से कितना कमज़ोर है, इतना कमज़ोर है कि वो 6 महीने तक अपने माँ बाप को नहीं पहचान पाता। वो धीरे धीरे रफ्ता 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 आहिस्ता आहिस्ता अपने माँ बाप के वजूद से और उनके चेहरे से आशना होता है, 6 महीने बाद बाप को पहचानता है, माँ को नहीं पहचानता। और माँ से जो उसका अटैचमेंट होता है, वो सिर्फ और सिर्फ एक वजह से अटैचमेंट होता है, वो है उसका रिस्क, वो है उसकी ग़िज़ा, वो उसकी फीडिंग है कि वो उसे बस वो एक हिस अल्लाह ने, वो एक हिस अल्लाह ने, वो एक सेंस अल्लाह ने दे करके भेजा है कि तुम्हारा रिज़्क तुम्हें कहाँ से मिलेगा। गौर कीजिएगा, यानी बच्चा अब ये एक लम्हे फिक्रिया सोचने वाली बात है। और हम बड़े इंसानों के लिए जो हम इस वजूद तक और इस मंजिल तक पहुँच गए हैं, ये बात मैं शायद इससे पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, हो सकता है आपके जहनों में मौजूद हो, लेकिन आज फिर इसे इस जुमले को अगर दोहरा देता हूँ तो कोई मज़ायका नहीं है। देखिए, ये हम बड़े इंसानों के लिए एक छोटा सा बच्चा एक बड़ा अजीम और एक बहुत बड़ा दर्स दे रहा है, सबक दे रहा है हमको, एक लेसन हमें सिखा रहा है। ये एक छोटा सा बच्चा, गौर कीजिएगा कि वो अपने बाप को नहीं पहचानता, वो अपने रिश्तेदारों को नहीं पहचानता, वो अपने वजूद के बारे में आशनाई नहीं रखता है, लेकिन उसके बावजूद अभी पैदा हुआ है लेकिन अपने राज़िक को पहचानता है कि उसको रिस्क देने वाला कौन है, उसको ख़िज़ा पहुंचाने वाला कौन है, और वो उससे अटैच होता है। उसे पता है कि वो जो एहसास कर लेता, इधर उसका राज़िक उसके पहलू में आया और उसे एहसास हो जाता है कि अब मेरी भूख मिट जाएगी, अब वो मुझे ग़िज़ा देने वाला, मुझे खाना देने वाला, मुझे फीड करने वाला मेरे पहलू में आ गया है। आप सोचिए, छोटा सा बच्चा है और अपने राज़िक को पहचानता है, हम इतने बड़े होने के बावजूद भी आज तक अपने राज़िक को सही माना में पहचान नहीं पाए। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, और कीजिएगा, ये एक उनवान है। लेकिन तो एक छोटा सा बच्चा है, लेकिन ये शऊर अल्लाह ने उसके अंदर देखा। खुदा खुद ही कह रहा है ना कि फितरतल्लाहिल्लज़ी फ़तरन्नासा अलैहा, कि अल्लाह ने हर इंसान के को जो पैदा किया है ना, वो अल्लाह की मारिफत और अल्लाह के इल्म की फितरत पे पैदा किया है। यानी अपने जहन में वो कुछ ले के आए चाहे ना आए, लेकिन इतना ज़रूर लेकर के आता है कि कोई मेरा खालिक है,
कोई मेरा पैदा करने वाला है। और आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे उसके फिक्र और जैसे जैसे उसका शऊर बढ़ता चलता बढ़ता जाता है और वो क्यूरियोसिटी के जो उसके अंदर पैदा होती जाती है वो तलाश करता जाता है कि आखिर हमारा पैदा करने वाला कौन है, हमारा खल्क करने वाला कौन है, और अगर है तो कैसा है, उसका उनवान क्या है, उसका मामला क्या है। और कीजिएगा तो ये सारी बातें मैं जो तमहीद के तौर पर आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ वो एक अहम बात की तरफ और आपके जहन को मुतवज्जह करने के लिए कि इंसान की खिलकत का तरीका क्या है। जब वो समझ में आ जाए इंसान की तो बहुत सी बातें हमारे लिए बहुत बेहतरीन तरीके से आश्कार हो जाती हैं। अल्लाह ने हमें पैदा किया, किस उनवान से पैदा किया। मैं अभी आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि कोई भी शय अल्लाह ने डायरेक्ट आला बड़ी नहीं बनाई है, कोई भी शय डायरेक्ट बड़ी नहीं बनी। अल्लाह ने जब भी किसी शय को बनाया है तो छोटा बनाया है, अदना बनाया है, और इस अदना को बड़ा किया है, इस अदना को आला किया है और उस मंजिल तक पहुंचाया है। एक छोटा सा बीज है, मामूली सा बीज है, एक मामूली सा बीज है, उसको आप ले लीजिए, लेकिन इसी बीज के अंदर एक तनावर दरख्त है कि जो छुपा हुआ है। पैदा अल्लाह ने बीज किया, ज़मीन पे मिगाड़ा गया और आहिस्ता से एक छोटा सा पौधा, एक छोटी सी कोपल उसके अंदर निकली और एक मामूली सी, एक बड़ी कमज़ोर सी पत्ती और कमज़ोर सी शाखें उसके अंदर धीरे धीरे देखना शुरू हुई। आहिस्ता आहिस्ता वो बढ़ता चला गया, तो अभी कमज़ोर था लेकिन रफ्ता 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 जैसे जैसे उसे ग़िज़ा मिलती गई, जैसे जैसे उसे ऑक्सीजन मिलता गया, जैसे जैसे जो उसकी डिमांड थी वो उस तक पहुंचती गई, और इसका इंतज़ाम भी खुदा ने ही किया। गौर कीजिएगा उसकी परवरिश कौन कर रहा है, ना कोई माली है, ना कोई बागबान है, ना कोई बीज बोने वाला है, ना कोई उसकी क्यारी बनाने वाला है, ना उसकी कोई हिफाजत करने वाला है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वही छोटा सा पौधा बनते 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 इतना तनावर दरख्त बन गया कि बड़ी से बड़ी आंधी और बड़ा से बड़ा तूफान भी उसका बाल भी बीका नहीं कर सकता। वो यहाँ से चला और वहाँ तक पहुँच गया। तो कायनात की किसी भी शय को आला अल्लाह ने नहीं खल्क किया है, बल्कि हर शय को अदना खल्क किया और अदना से उसे आला बनाया है। गौर कीजिएगा, लेकिन ये जो इंसान की खिलकत का प्रोसेस है वो बड़ा अजीब है। कायनात की इंसान और जानवर, ये दो मखलूकात यानी अल्लाह की मखलूकात को चार हिस्से में डिवाइड किया गया है, तकसीम किया गया है। ये बात आप अच्छी तरीके से जानते हैं। जमादात यानी वो मखलूकात के जो अपनी मर्जी से हिल डुल नहीं सकती हैं, जैसे ज़मीन, रेजे, पहाड़, अपनी मर्जी से हिल डुल नहीं सकते, बल्कि ये हिलने डुलने के लिए किसी के मोहताज हैं। दूसरी मखलूक का नाम है, और उनके अंदर ग्रोथ भी नहीं पाई जाती। इतना बड़ा ढेला है, इतना बड़ा ईंटा है, तो उतना ही बड़ा रहेगा, वो खुद से बढ़ नहीं सकता, उतना है तो उतना ही रहेगा, उसके अंदर नमू नहीं है, उसके अंदर ग्रोथ नहीं। लेकिन उसके मुकाबले में थोड़ा सा अल्लाह ने आला दर्जे की मखलूक बनाई, नबातात। जब नबातात सामने आए तो हमने देखा कि इनके अंदर हिलने डुलने की तो सलाहियत नहीं है कि अपनी मर्जी से हिल डुल सके, एक जगह से दूसरी जगह आ जा सकें। हाँ, वो एक्सेप्शनल केस और हैं, लेकिन उनको भी जानवरों की फेहरिस्त में शुमार किया गया। तो वो पेड़ है, दरख्त, उसके अंदर नमू पाया जाता है, ग्रोथ पाई जाती है, लेकिन उसके अंदर हिलने डुलने की सलाहियत नहीं है। उसके मुकाबले में तीसरे दर्जे की मखलूक अल्लाह लेकर के आया, वो है हैवान, कि जिसके अंदर ये दोनों सलाहियतें पाई जाती हैं, वो उसके अंदर ग्रोथ भी पाई जाती है, प्लस उसके अंदर अपनी मर्जी से हिलने डुलने आने जाने की सलाहियत भी पाई जाती है। गौर कीजिएगा, और जितनी मखलूकात हैं सब की ग़िज़ा का खुदा वंदे आलम खुद ब खुद इंतज़ाम कर रहा है उसकी सलाहियत के एतबार से। ये भी एक अहम बात है कि अगर पेड़ पौधा अगर हिल डुल नहीं सकता तो उस तक ग़िज़ा पहुँचाई जाती है, वो नहीं जाता ग़िज़ा लेने के लिए, बल्कि उस तक सूरज की किरणों से ग़िज़ा पहुँचाई जा रही है, ऑक्सीजन से ग़िज़ा पहुँचाई जा रही है, ज़मीन से ग़िज़ा पहुँचाई, यानी खुद ब खुद ग़िज़ा पहुँचाई जा रही है, चूँकि वो खुद अपनी ग़िज़ा लेने कहीं जा नहीं सकता है। और उसके मुकाबले में हैवान, चूंकि अल्लाह ने दो ताकतें दे दी का अब तुम्हें अपनी ग़िज़ा चाहिए, तो ग़िज़ा हमने मुहैया कर दी है, अब तुम्हें खुद उस ग़िज़ा तक चल के जाना पड़ेगा और अपनी ग़िज़ा को हासिल करना पड़ेगा, और जैसी ग़िज़ा होगी उतनी मेहनत करनी पड़ेगी। आप गौर कीजिएगा, यानी जैसी ग़िज़ा होगी तुम्हारी, जो तुम्हारी ग़िज़ा की पसंद होगी, उतनी मेहनत तुम्हें बहरहाल करनी पड़ेगी उस ग़िज़ा को हासिल करने के लिए। थोड़ी सी तमीज़ है, मैं इस तमीज़ से गुजर जाऊं तो इंशाल्लाह आएगी अपनी मंजिल, जहां तक मैं लेकर के आना चाहता हूं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है बात। गौर कीजिएगा, तो अब वहां तक जाना पड़ेगा। अब अगर वो पेड़ पौधा खाने वाला जानवर है
ठीक है, तो वो उसके लिए गदा मुहैया है, वो कहीं भी चल लेगा, खा लेगा, पी लेगा। लेकिन अगर ज़रा सा उसका स्टेटस लेवल ऊपर हो गया कि उसे गज़ा नहीं चाहिए, उसे गोश्त चाहिए, उसे तो अब उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, उसको शिकार करना पड़ेगा, जिसे कह लीजिए कि। और ऐसा इत्तेफाक भी हो सकता है कि एक दिन पूरा दिन खाने को कुछ ना मिले, दूसरे दिन उसको वो गज़ा मुहैया हो पाए, चूँकि आपने गज़ा का लेवल ऊपर कर दिया, तो उसी एतबार से मेहनत करनी पड़ेगी। और जब ये तो तीन दर्जे की मखलूक हो गई, लेकिन इंसान और हैवान के दरमियान में बड़ा नज़दीकी रब्त पाया जाता है। इंसान और हैवान ये दो तरह की मखलूकात हैं, इंसान और हैवान, इनकी खसूसियतें एक दूसरे से काफ़ी सिमिलर हैं, मिलती जुलती हैं। अब देखिए, जो मैं मजलिस पढ़ रहा हूँ, जो मजलिस में बयान कर रहा हूँ, उमूमन ये सब बातें मजलिस में बयान नहीं होती हैं, लेकिन अब मैं बयान कर रहा हूँ, उसकी वजह यह है कि जहाँ तक मुझे लेकर के आना है, तो ये भी एक नॉलेज है, ये भी एक इल्म है, कुरानी इल्म है, और मासूमीन से जो नकल हुई बातें वो इल्म है कि जो मैं आप तक मुंतखब होती हूँ। इसमें से बहुत सी बातें ऐसी, कोई ऐसी बातें जो आप ना जानते हो, लेकिन ये शायद ना जानते हो कि ये सब मासूमीन की तालीमात में से भी है। जो आज आप साइंस के तुफैल में जान रहे हैं, ये आज से 1400 साल पहले ये सारा लॉजिक, ये सारा फ़लसफ़ा मासूमीन बयान कर चुके हैं। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, और कीजिएगा। यानी इंसान और हैवान के दरमियान में बड़ी सिमिलरिटी है, और इसी बुनियाद के ऊपर जो फिलोसोफर हैं उन्होंने इंसान की जो तारीफ की है, इंसान और जानवर के दरमियान सिमिलरिटी देखिए कि जो इंसान की तारीफ की है, तो फरमाया है कि अल इंसानो हैवानुन नातिक, कि ये जो इंसान है ये बोलने वाला जानवर है। गौर कीजिएगा, यानी है जानवर ही, जानवर हैवान कहते हैं जानवर को, हैवान यानी जानदार, जो जान रखता हो, जिसके अंदर जान पाई जाए उसे जानवर कहते हैं। गौर कीजिएगा, इंसान की डिफिनेशन की जा रही है वो क्या है, अल इंसानो हैवानुन नातिक। अच्छा, अजीब बात देखिए आप, अफलातून, गालिबन अफलातून ने जब इंसान की डिफिनेशन की थी, तो उसकी तारीफ लिखी थी कि अल इंसानो मुतहर्रिकुन बिल इरादा, इंसान वो है कि जो अपनी मर्जी से हरकत कर सके, अपनी मर्जी से हरकत कर सके। अब वो अफलातून दर्द दे रहे थे, अरस्तु पहुंच गए और अपने हाथ में एक बगुला, बगुला एक जानवर है ना, एक परिंदा, उन्होंने लिया और लेकर के उसको दिखाना शुरू किया, कि अफलातून का इंसान यही है। कहा क्यों? कहा इसलिए कि ये अपनी मर्जी से हरकत कर सकता, तो इंसान हुआ ही है। तो ये डिफिनेशन इंसान की गलत है। और फिर अरस्तु की ये तारीफ है, यानी फिलासफर में जो इंसानों की डिफिनेशन हमारे सामने आई है, तो फिलासफर ने जो डिफिनेशन की है वो यही डिफिनेशन है जो अरस्तु की डिफिनेशन है, कि अल इंसानो हैवानुन नातिक, इंसान बोलने वाला, यानी वो मखलूक है कि जो बोलने वाली मखलूक है। गौर कीजिएगा मैं क्या कहूँ, ये डिफिनेशन दी कि वो गलत है कि अल इंसान मुतहर्रिकुन बिल इरादा, कि इंसान अपनी मर्जी से हिल डुल सकता है। अगर अपनी मर्जी से हिलने डुलने वाले को इंसान कहा जा सकता है, तो हर जानवर इंसान है, घोड़ा भी इंसान है, गधा भी इंसान है, हाथी भी इंसान है, ऊंट सब इंसान है। गौर कीजिएगा, बल्कि इंसान की डिफिनेशन क्या है, अल इंसानो अल इंसानो हैवानुन नातिक, इंसान उस हैवान का नाम है, उस जानवर का नाम है कि जो बोल सकता है। अच्छा, अब एक सवाल यहाँ पे पैदा होता है, बोल सकता है तो जानवर भी बोलता है, कौन ऐसा जानवर है कि जो नहीं बोलता हो, कौन ऐसा जानवर है कि जो ना बोलता हो, दुनिया का कोई जानवर ऐसा नहीं है कि जो बोलता ना हो, हर जानवर बोलता है, लेकिन हर जानवर के बोलने में और इंसान के बोलने के दरमियान में फ़र्क है। अच्छा, अजीब बात देखिए कि अल्लाह जो जितनी सारी अल्लाह ने जमादात के लिए जन्नत जज़ा और सज़ा का तस्वर नहीं रखा, नबातात के लिए जज़ा और सज़ा का तस्वर नहीं रखा, हैवान के लिए जज़ा और सज़ा का तस्वर नहीं रखा, लेकिन इंसान के लिए जज़ा और सज़ा का तस्वर रखा है। और अब यहीं से समझ में आती है फितरत क्यों, उसकी वजह ये समझ में आती है, हर इंसान हैवान भी बोल सकता है, इंसान भी बोल सकता है, दोनों के दरमियान में फ़र्क नहीं है। लेकिन हैवान की एक ख़ास बात है, अभी थोड़ा सा एक लतीफ़े टाइप की बात है, लेकिन समझ लीजिए कि हैवान बेशक बोलता है, लेकिन हैवान जब भी कोई भी हैवान हो बोलेगा ना, तो अपनी ही बोली बोलेगा, दूसरे की नहीं। और कीजिएगा, कोई भी हैवान हो, कोई भी जानवर अपनी बोली बोलेगा, गधा है तो वह अपनी ही बोली बोलेगा, घोड़े की नहीं, घोड़ा है तो अपनी बोली बोलेगा, गधे की नहीं, कौआ है तो अपनी बोली बोलेगा, कोयल की नहीं, कोयल है तो अपनी लैंग्वेज बोलेगी, लेकिन कौवे की कभी आवाज़ कोयल की ज़बान से आप नहीं सुन सकते। लेकिन ये तनहा इंसान है कि जिसकी बोली बुलवाना चाहिए बोल देगा। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, और की जगह ये एक इंसान की खास बात है। तो अल इंसानो हैवानुन नातिक, के इंसान एक ऐसे जानवर का नाम है कि जो बोलने वाला जानवर। अब नुत्क का मतलब क्या है, नुत्क का मतलब यहाँ सिर्फ आवाज़ का निकलना नहीं है,
बल्कि नुत का मतलब है यहां इफ़हाम व तफ़हीम, यानी उसे बात का समझना भी आता है, बात का समझाना भी आता है। और कीजिएगा, यानी सोच समझ के बोलने वाली मखलूक का नाम है इंसान। ये फर्क है इंसान और हैवान के दरमियान में कि वो जब भी बोलता है तो उसके अल्फाज के अंदर, उसकी लफ्जों के अंदर, उसके सेंटेंस के अंदर बड़े माना पोशीदा होते हैं और बड़े मफाहिम पोशीदा होते हैं कि जो एक दूसरे को समझाने और समझने के काम आते रहते हैं। इस बुनियाद पे इंसान को कहा गया अल इंसानो हैवानुन नातिक, कि इंसान हैवान नातिक है। अब आप गौर कीजिए, इतना कसीफ है कि काबिल जिक्र भी नहीं है, इतना गंदा है और इतना कसीफ और गलीज है कि जिसका तस्करा करना भी कोई पसंद नहीं कर सकता कि हम कहां से शुरू हुए, हमारी इब्तिदा कहां से। तो अगर हमारी इब्तिदा देखिएगा तो जना हुआ गंदा खून है कि जो हमारी गजा बन रहा है, कि जिसे हमें वजूद, आज हम फख्र कर रहे हैं अपने जिस्म के ऊपर, अपने चेहरे के ऊपर, अपने वजूद के ऊपर नाज करते हुए नजर आ रहे हैं। और कीजिएगा, लेकिन हमारी इब्तिदा कहां से हुई, कहां से शुरू किया गया है हमें, हमें शुरू किया गया एक जने हुए गंदे खून से। इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, कि हमने तुम्हें पैदा किया है तो जने हुए गंदे खून से, इतने गंदे खून से कि जिसका तस्करा करना, भाई बदन से अगर इंसान के खून निकले और जैसे ही निकले आप सूंघिए, उसके अंदर ना बेसाहिंद होगी ना बदबू होगी, लेकिन ये थोड़ी देर रह जाए तो शायद उसके अंदर बदबू पैदा हो जाए, लेकिन जब निकलता है तो नहीं। लेकिन जिस खून से हमें पैदा किया गया है वो इतना बदबूदार और इतना कसीफ खून है जो हमारी गिज़ा बना है, और इतना ही नजिस है कि रवायत में है कि अगर, शरीयत में है कि अगर एक एक डॉट के बराबर भी, सुई की नोक के बराबर भी अगर कपड़े के ऊपर लग जाए तो उस कपड़े में नमाज नहीं पढ़ी जा सकती, इतना नजिस खून है कि जिससे हमें वजूद अता किया गया है। और कीजिएगा, अब देखिए मैं आ गया जहां तक मैं लेकर के आना था। ये तो हमारी और आपका मामला है, प्रोसेस है हमारी खिलकत का, ये प्रोसेस है हमारी खिलकत का। अब एक सवाल उठता है ना, तो क्या सबको ऐसे पैदा किया गया, सबको इसी नजासत के साथ पैदा किया गया? का हरगिज़ ऐसा नहीं है। सवाल करने वाले का नाम है जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी। जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी सवाल कर रहे हैं रसूल खुदा सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सवाल कर रहे हैं या रसूल अल्लाह हाजा हाल होना। नबी बैठे हुए बता रहे हैं कि इंसान को अल्लाह ने कैसे खल्क किया, ये प्रोसेस समझा रहे हैं कि जानवर को कैसे पैदा किया, इंसान को कैसे खल्क किया, ये अल्लाह नबी जो हैं अपना प्रोसेस पूरा बयान कर रहे हैं। तो सुनते सुनते जब अपने प्रोसेस के बारे में और अपनी खिलकत के बारे में पता चल गया तो नबी से सवाल करते हैं जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी कि या रसूल अल्लाह जरा ये भी तो बताइए कि खुदा वंदे आलम ने आप लोगों को हाजा हाल होना कैफा हालो का वहालुल औसिया बादका, जरा ये भी तो बताइए कि ये तो हमें पता चल गया कि आप हम लोगों का कैसे खल्क किया गया, लेकिन ये भी तो बताइए कि आपके, आपको और आपके बाद आने वाले जो औसिया हैं, आपके जानशीन हैं, उनकी खिलकत का प्रोसेस क्या है। अब देखिए बात, सवाल बहुत आगे बढ़ गया और इस मरहले पे आके नबी ने जब सुना सवाल को तो सर झुका लिया, खामोश रहे। थोड़ी देर के बाद, थोड़ी देर के तवक्कुफ के बाद और खामोशी के बाद अब नबी ने सर उठाया और उठा के आवाज देते हैं, या जाबिर सालता अन अनिल अमरिल जसीम, तुमने छोटा मोटा सवाल नहीं किया, ये एक बहुत बड़ा सवाल कर लिया। सालता अन अमरिन अनिल अन अमरिन जसीम, कि तुमने एक बहुत ही बड़े मुद्दे के ऊपर और एक बहुत बड़ा सवाल है कि जो तुमने क्रिएट किया और पूछा है हमसे। और फिर फरमाते हैं ला यहतमिलहु इल्ला ज़ू हज़्ज़िन मिनल ईमान, कि इतना बड़ा सवाल है कि जिसके जवाब का तहम्मुल वही कर सकता है कि जिसका ईमान बहुत कवी हो। और कीजिएगा, मैंने अर्ज किया कि ईमान का प्रोसेस मैं पहले ही बता चुका हूं कि ईमान उसे नहीं कहा जाता जो हम मान रहे हैं, बल्कि ईमान उसे कहा जाता है कि जो हम लॉजिक के साथ मान रहे हैं, दलील के साथ मान रहे हैं, प्रूफ के साथ मान रहे हैं, वो है ईमान। और इसी ईमान का तस्करा पैगंबर इस्लाम कर रहे हैं कि ला यहतमिलहु इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अजीम, ज़ू हज़्ज़िन मिनल ईमान, कि वही इसका मुतहम्मिल हो सकता है इसके जवाब का कि जिसके पास ईमान, एक कवी ईमान पाया जाए। और फिर नबी आवाज देते हैं कि अन्नल अंबिया वल औसिया अल मखलूकूना बे नूर अज़मतिल्लाह, कि खुदा वंदे आलम ने अंबिया को और औसिया को, ये जो मेरे बाद आने वाले औसिया हैं, इनको अगर खल्क किया है, इनको वजूद अता किया है, तो काहे से वजूद अता किया है, मिन नूरे
अजमत अल्लाह अपनी अजमत के नूर से इन्हें खल्क फरमाया है। और कीजिएगा, यानी इनका वो प्रोसेस नहीं है कि जो तुम्हारा प्रोसेस है। ये ना समझ लेना कि जैसे तुम हो वैसे ही वो भी है, नहीं हरगिज ऐसा नहीं है, बल्कि उनका प्रोसेस ये है कि अल्लाह ने उन्हें अपने नूर से पैदा किया, यानी इनकी इब्तिदा ही तहारत से हो रही है। और कीजिएगा, यानी खुदा ने इनकी इब्तिदा को तहारत में रखा है कि तहारत और नूर से पैदा किया जा रहा है। अब आप सोचिए, हम अंधेरे से शुरू होके उजाले में आ रहे हैं। हम अंधेरे से, यानी कायनात का आज सारे दुनिया में जितने इंसानात हैं, ये जुल्मत से, अंधेरे से शुरू हुए तो इल्म से को सहारा बना करके नूर में आ गए, और जब नूर में आए तो इतनी तरक्की कर ली कि कायनात हमें इतनी तरक्की याफ्ता दिखाई दे रही। अब जिसकी इब्तिदा ही नूर से हुई हो, उसकी अजमत क्या होगी, उसका मुकाम क्या होगा, उसका मरतबा क्या होगा, कि जिसको अल्लाह ने शुरू ही नूर से किया हो, जिसको शुरू ही अल्लाह ने, जिसकी इब्तिदा ही और जिसका खमीर ही अल्लाह ने नूर से उठाया। और फिर नबी आवाज देते हैं कि ये याद रखना कि अल्लाह ने जब इन्हें पैदा किया अपने नूर से, तो यूदउल्लाहो कि अल्लाह ने इन्हें रखा, कहां रखा, फी असलाबी शामखा, कि उन बुलंद बाला और बाअजमत सुलमों में, वल अरहामित ताहिरा, और पाक और पाकीजा रहमों में इन्हें परवरिश दी, इन्हें पाला है। इसीलिए हम और आप पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं, अगर ज्यारत आशूरा पढ़िए, वहां के ऊपर भी है, इसके अलावा वो ज्यारत इमाम हुसैन में भी है कि ये फिक्रा है कि नहीं, कि फी असलाबी शामखा वल अरहामिल मुतहरा लम तुनजिस कल जाहिलियत बे अंजासहा वलम तुलबिस का मिन मुदलहिमात सियाबहा। आप गौर कीजिएगा कि हमने आप जो रखे गए हैं वो बुलंद और बाला आपकी सुलबों में, अंबिया की और मुरसलीन की, और पाक व पाकीजा और तैयब व ताहिर सुलबों में रखा गया, वल अरहामिल मुतहरा, और पाक व पाकीजा सुलबों में आपकी परवरिश की गई, लम तुनजिस कल जाहिलियत बे अंजासहा, अपने पूरे वजूद के साथ भी अगर जहालत और जाहिलियत आप पे हमला आवर हो तो आपको टच भी नहीं कर सकती, आपको मस भी नहीं कर सकती, यानी इतना फासला है कि लम तो न जिसका जाहे, लम तो न जिसका जाहिलियत तो बयान, वलम तुलबिस का मिन मुतलहिमात सियाबहा, और सारी कायनात की तारीकियां मिल भी जाएं तो उनके नूर की एक किरण है कि जो इस जुल्मत को भगाने के लिए काफी है। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, यह प्रोसेस बता रहे हैं नबी। और फिर नबी इरशाद फरमाते हैं कि इससे बेहतर अंदाज में नारे सलवात, एक और इससे बेहतर अंदाज बना सकते हैं। जल्दी जल्दी मैं अपनी बात को समेट लूं, इतने के वक्त ज्यादा हो चुका, उस मंदिर तक मुझे आना है, लेकिन मसाइब भी आपकी खिदमत में पेश करनी, चूंकि आज पेश करना, चूंकि आज 6 मुहर्रम हो चुकी है और इस वक्त मसाइब ज्यादा पढ़ा जाएगा उमूमन। और कीजिएगा, फिर नबी इरशाद फरमाते हैं कि वह, यहां तक नबी ने बयान कर दिया कि असलाब शामखा में रखा गया, अरहाम मुतहरा में रखा गया, और फिर खुदा आवाज देता है वयहफिज़ुहा बिमलाइकत ही, और जब इनको सुलबों में रखा, इनको तैयब व ताहिर सुलबों में और पाक व पाकीज़ा में रख, जिसे रहमों में रखा, तो मलाइका से इनकी हिफाजत फरमाई। हमारे यहाँ जब कोई बच्चे की विलादत होने वाली होती है तो घर वाले हिफाजत करते हैं, ख़ुद वो खातून हिफाजत करती हैं, डॉक्टर्स का सहारा लिया जाता है, जिसे कह लिए कि मेडिकेशन का सहारा लिया जाता है, और घर वाले हैं वो हिफाजत करते हैं कि भाई खुदा नखास्ता कुछ मिसकैरेज नहीं होना चाहिए, ये सारी हिफाजतें उनकी तरफ से, ये सारा प्रोसेस हम लोगों की तरफ से होता है। लेकिन इनकी खिलकत के बारे में खुदा आवाज़ दे रहा है यहफ़िज़ुहा बिमलाइकत ही, कि हम इनकी हिफाजत करते हैं मलाइका के ज़रिए से। और कीजिएगा, यानी इनकी हिफाजत कौन कर रहा है सुलबों के अंदर, इनकी हिफाजत कौन कर रहा है उसके अंदर, ये मलाइका हैं कि जो हिफाजत कर रहे हैं। और फिर उसके बाद नबी इरशाद फरमाते हैं कि जब तुम वजूद में आओगे तब तुम्हारी तालीम का सिलसिला शुरू होगा, तब तुम्हारी तरबियत का सिलसिला शुरू होगा। भाई अभी बच्चा पेट में है, प्लान आपको जो बनाना हो बना लीजिए, आप अभी बच्चा पेट में है, आप प्लान जो भी बना लीजिए कि हम इसे डॉक्टर बनाएंगे, प्रोफेसर बनाएंगे, इंजीनियर बनाएंगे, क्या बनाएंगे क्या नहीं बनाएंगे, ये सारा प्लान आप बना सकते हैं। लेकिन जब तक बच्चा आलम में वजूद में ना आ जाए, ना उसकी तरबियत का मरहला शुरू होता है और ना उसकी तालीम का मरहला शुरू होता है। तरबियत और तालीम दोनों का ताल्लुक है वजूद में आने के बाद। लेकिन नबी आवाज देते, ये तुम्हारा प्रोसेस है, लेकिन जो अंबिया और औसिया है उनका प्रोसेस अलग है कि हम हिफाजत
करते हैं, यहफिज़ुहा बिमलाइकतिही, कि हम इनकी हिफाजत काहे से करते हैं, मलाइका के जरिए से। वयुरब्बीहा बिहिकमतिही, और इनकी तरबियत वहीं शुरू हो जाती है, लेकिन तरबियत देने वाला कोई मखलूक नहीं होता, बल्कि खुदा अपनी हिकमत के जरिए से इनकी तरबियत करना शुरू कर देता है। अभी वजूद में नहीं आए और तरबियत का प्रोसेस आगाज हो गया, उसके इब्तिदा हो गई। यो रब्बी हब हिकमत ही, और फिर आवाज देते ये तो हिकमत है, वयउजूहा बिइल्म ही, और तुम्हारी गजा तुम्हारी मां के मां का खून है जो तुम्हारी गजा बन रहा है, लेकिन इनकी गजा खून नहीं है, ये तैयब ताहिर है, ये पाको पाकिजा है। हम इन्हें गजा देते हैं तो अपने इल्म से गजा देते हैं। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, ये प्रोसेस बयान किया जा रहा है। वह यजूहा बिइल्म ही, कि हम इन्हें अगर गजा दे रहे हैं तो काहे के जरिए से दे रहे हैं, अपने इल्म के जरिए से इन्हें गजा पहुंचाई जा रही है, अपने इल्म के जरिए से इन्हें गजा पहुंचाई जा रही है। तरबियत हिकमत के जरिए से, गजा इल्म के जरिए से। गौर कीजिएगा मैं क्या अर्ज करूं कि ये एक प्रोसेस है इनके हवाले से कि जिसका तस्करा पैगंबर इस्लाम कर रहे हैं। तो कायनात की कोई शय ऐसी नहीं है कि जिसे अदना ही खल्क किया गया हो और आला ही खल्क किया गया, अदना से शुरू हुए हैं और आला तक पहुंचे हैं। लेकिन अल्लाह ने अपने अख्तियार को हर जगह दिखाया है, कुछ ना कुछ एक्सेप्शनल केसेस रखे हैं। मैंने अभी आपकी खिदमत में अर्ज किया था, कोई भी बच्चा हो माँ के पेट में 40 हफ्ते से ज्यादा नहीं रह सकता, मैक्सिमम जो उसका है वो 9 से 10 महीना, 40 हफ्ते जो डॉक्टर्स कहते हैं, जो वो कहते हैं मेडिकल साइंस कहती है कि 40 हफ्ते से ज्यादा अगर बच्चा अपनी माँ के पेट में रह जाए तो नतीजा क्या होगा कि या तो खुद को हलाकत में डाल लेगा या माँ को हलाकत में डाल देगा। और कीजिएगा मैं क्या आज करूं। हाँ, अलबत्ता एक जगह अल्लाह ने एक्सपेक्शनल केस दिखाया, तो ऐसा ना समझना कि हम 40 हफ्ते से ज्यादा नहीं रख सकते, बल्कि एक दो मिसाल अल्लाह ने ऐसी भी रख दी कि 360 दिन तक बच्चा पेट में रहा। आप गूगल पे सर्च कर लीजिए, एक ऐसा भी ऑप्शन वो आया है कि भाई एक केस ऐसा भी है, गालिबन अमेरिका का है या किसी वेस्टर्न कंट्री का, कि एक औरत थी कि 360 दिन तक बच्चा उसके पेट में था और पैदा हुआ, वो जिंदा भी है, सेहतमंद भी है। तो ये अल्लाह ने, और ये अल्लाह ने हर निजाम में रखा है, और इसी से अल्लाह का पावर समझ में आता है। होता ये है ना कि जब हम कानून बना देते हैं तो कानून हमारे हाथ से निकल जाता है, लेकिन अल्लाह ने जब कानून बनाया तो कहीं कहीं पे उस कानून को तोड़ करके अपने पावर को भी दिखाया है। कि तुम ये ना समझना कि हम इस कानून में बदलाव नहीं ला सकते। सूरज हमेशा मशरिक से निकलता है, मगरिब में डूबता है, यह है कानून। लेकिन अल्लाह ने एक मौके के ऊपर अपना पावर दिखा दिया कि मगरिब से उगा दिया खुदावंद आलम ने, जहां डूबता था वहां से वापस ला के अपने पावर को दिखाया कि देखो ये भी मेरा पावर है, ये इख्तियार मेरा है कि मैं चाहूं तो पूरे निजाम को चेंज कर सकता हूं, मैं चाहूं तो पूरे निजाम को बदल सकता हूं। और कीजिएगा मैं क्या करूं। तो एक बच्चा ऐसा है कि जो 10 महीने से ज्यादा मां के पेट में, यानी मैक्सिमम है 40 हफ्ते, जो डॉक्टर्स कहते हैं 40-42 हफ्ते, इससे ज्यादा मां के पेट में बच्चा नहीं रह सकता है। और अगर रहेगा तो यह खुद को अपने जान को नुकसान पहुंचा देगा या अपनी मां के जान को नुकसान पहुंचा देगा, लेकिन अल्लाह ने अपने पावर को दिखाया है कि नहीं। तो अदना से शुरू हुआ और आला तक पहुंचा, तो क्या कायनात के तमाम अल्लाह के इंसानों का प्रोसेस यही है कि वो अदना से शुरू होकर के आला तक पहुंचे? कहा हां यही है, लेकिन हम कुछ लोगों में अपना पावर दिखा देते हैं कि जो औला से शुरू होंगे और मौला तक पहुंचेंगे। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, है कि नहीं? कि जिनका जो प्रोसेस है वो नूर का प्रोसेस है, जिनका जो प्रोसेस है वो तारीकी का एक शायबा भी अल्लाह ने उनके वजूद में नहीं रखा। वशक्का लहू मिन इस्मिही लियुजिल्लहू, कि खुदावंदे आलम आवाज कह रहा दे रहा है कि ये शेर है, हसन इब्न साबित अंसारी से मशहूर है, हकीकतन ये है कि ये जनाब अबू तालिब का शेर, अगर अलैहि लिन्नबुव्वति खातमू, कि अगर नबूवते कि नबी की पेशानी के ऊपर एक निशान था और एक मोहर थी कि जो नबी की नबूवत की दलील थी, उसी में कहते हैं वह शक्लहू मिनिस में ही लियुजिल्लहू, कि खुदा वंदे आलम ने इनको इनके नाम को अपने नाम से भी मुश्तक किया, इनके नूर को अपने नूर से निकाला और इनको जो नाम भी दिया है तो अपना नाम दिया है। ये कमाल है, आप गौर की। अच्छा, कोई दूसरा नाम देने के लिए किसी दूसरी चीज का होना भी तो जरूरी है, अल्लाह के अलावा कुछ है ही नहीं। जब अल्लाह इन्हें वजूद अता कर रहा है
है कि नहीं। तो जब अल्लाह, अब हमारे यहाँ जो नाम रखा जाता है, जो हमारे यहाँ नाम रखने का तरीका है, तो हम खूबसूरत खूबसूरत नाम रखते हैं, किसी को फूल कह दिया, किसी का कुछ चमन रख दिया, किसी का नस्तरन रख दिया, किसी का नाम बेला रख दिया, किसी की लड़की है तो बेला जमीली, और इसी तरह का नाम हसीन जमील खूबसूरत, कुछ ना कुछ नाम देते कि नहीं देते हम एक दूसरे को। तो ये चीज़ें पहले से होती हैं। अब जो चीज़ हमें पसंद आ जाती है वो नाम हम अपने बच्चों को दे देते हैं, वो अपनी औलाद को अता कर देते हैं। गौर कीजिएगा, अब अल्लाह इन्हें खल्क कर रहा है, खल्क कैसे कर रहा है, अपने नूर से खल्क कर रहा है। अना व अलियुम मिन नूर वाहिद, अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को पैदा किया, तो नूर के अलावा कुछ था ही नहीं, तो अल्लाह पैदा काहे से करता, और नूर भी था तो खुदा का ही अपना नूर, यानी वो जो रॉ मटेरियल है अहले बैत का, वो जो नबी का के जिससे इनको खल्क किया गया है, जो मादा खल्कत है, वो नूर परवरदगार है, उससे अलग किया। अब जब अलग कर दिया तो ये 14 नूर, जब 14 नूर बने तो हर एक को नाम भी देना है। अब नाम कहां से दिया जाए, कुछ है ही नहीं, ना दरिया है, ना समंदर है, ना पहाड़ है, ना आसमान है, ना जमीन है, कुछ भी नहीं है, तो नाम कहां से दिया जाए। तो कहा जब हम अपने वजूद के नूर से तुम्हें खल्क कर रहे हैं, तो अपने नाम में से भी हम तुम्हें मुश्तक कर करके, अपना अलग अलग करके अपना नाम भी तुम्हें अता करेंगे। वो अहमद था तो इन्हें मोहम्मद बना दिया, और वो आला था तो इन्हें अली कह दिया, वो फातरुस समावात था तो इन्हें फातिमा कह दिया, वो हसन था, वो मोहसिन था तो इन्हें हसन बना दिया, वो कदीमुल एहसान था तो इन्हें हुसैन कह दिया। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद, ये एक प्रोसेस है पूरा इनकी खिलकत का, कि इनकी इब्तिदाही यानी नाम भी अपने नाम से अलग करके दे रहा है खुदा, और इनको वजूद भी अता कर रहा है, तो अपने नूर के टुकड़ों से और अपने नूर से इनको वजूद अता किया जा रहा है। बस मैंने बात को ख़त्म कर दिया, हालांकि मैं पढ़ना कुछ और चाहता था, लेकिन इख्तिताम की मंजिलों से, चूंकि टाइम बिल्कुल नहीं रहा और इख्तिताम की मंजिलों से मेरी गुफ्तगू करीब हो गई, समेट दूँ बात को मैं, तो अल्लाह ने इनकी प्रोसेस रखा है इसके अलावा। अच्छा, अभी एक बच्चा जब पैदा होता है, देखिए बात चल रही है तो यहीं से रब्त मसाइब भी दे दूँ, कि जब एक बच्चा आलम वजूद में आता है और खल्क होता है, पैदा होता है, माँ के पेट में आया, तो क्या मुद्दत है माँ के पेट में रहने की? तो मैक्सिमम तो मैंने आपको बता दिया, मिनिमम क्या है, तो मिनिमम जो बताया जाता है वो है 6 मंथ, यानी एक बच्चा 6 महीना कम से कम मां के पेट में रहेगा, 6 महीने से नीचे जाएगा तो बच्चा मरा निकलेगा, वो हयात नहीं पा सकता, 6 महीना मैक्सिमम, ये मिनिमम, और मैक्सिमम 10 महीना यानी 40-41 हफ्ते जो भी बनते हो, और कीजिएगा तो 6 महीना। अब इसके पीछे बहुत से वाकयात भी हैं, अब उन वाकयात को बयान करूंगा तो फिर वक्त काफ़ी आगे निकल जाएगा। कुरान की आयत है कि हमलहू व फिसालहू सलासूना शहरा, के पैदा होने की मुद्दत और एक माँ के अपने बच्चे को दूध पिलाने की मुद्दत, ये टोटल मिला के 30 मंथ्स बनती है। गौर कीजिएगा, यानी 30 महीने में बच्चा पैदा भी होगा और दूध भी पिलाया जाएगा। तो अब कितने दिन में पैदा होगा मिनिमम, कितने दूध पिलाया जाएगा, ये कंफर्म नहीं है, लेकिन अल्लाह ने दूसरी आयत पेश कर दी कि माँ को दूध कितने दिन मैक्सिमम पिलाना है, कि अल वल वालिदा तो युर्ज़ना औलाद हुन्ना हौलैन कामिलैन, कि एक माँ मैक्सिमम अगर अपने बच्चे को दूध पिलाएगी तो 2 साल, यानी 2 साल। अब 30 में से 24 महीने कम कर लीजिए तो बचता कितना है, 6 महीना। यही 6 महीना है कि जो बच्चे का मां के पेट में रहने का मिनिमम टाइमिंग है, कि ये 6 महीना बच्चा। और इस हवाले से हमारे और आपके इमाम मासूम फरमाते, गालिबन इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, कि ये जो आयत है कि हम लहू व फिसालहू सलासूना शहरन, कहते कि ये आयत तन्हा हुसैन इब्ने अली इब्ने अकी शान में नाजिल हुई है। ये आयत कसीदा पढ़ी है इमाम हुसैन सलाम का, कि तन्हा वो थे कि जो 6 महीने में पैदा हुए। और पूरी तारीख इंसानियत में इस्लामिक उससे देखिएगा और अहदीस मासूमीन से देखिएगा, तो 2 बच्चे हैं कि जो 6 महीने में पैदा हुए, एक जनाब यहिया और एक इमाम हुसैन। ये सिमिलरिटी दोनों के दरमियान में, और यही नहीं है, ढेरों सिमिलरिटीज़ हैं, दोनों बहुत सी मुमासिलतें हैं कि जो जनाब यहिया और जनाब इमाम हुसैन के दरमियान में पाई जाती हैं। तो पहली मुमासिलत ये है कि 6 महीने में जनाब यहिया भी पैदा हुए और 6 ही महीने में जनाब इमाम हुसैन भी पैदा हुए,
और इसके अलावा दूसरी मुमासलत की बयान की गई कि जब जनाब यहिया पैदा हुए हैं, जब जनाब यहिया पैदा हुए हैं और उनको कत्ल किया गया, और कत्ल करने वाला जाबिर जालिम और जाबिर तरीन इंसान था, और इमाम हुसैन भी 6 महीने में पैदा हुए तो उनको भी कत्ल करने वाला यजीद अपने ज़माने का जाबिर जालिम काफिर तरीन इंसान था। दूसरी मुमासलत ये पैदा की गई कि जब जनाब यहिया को कत्ल किया गया है तो सर तन से जुदा कर दिया गया और शहर ब शहर व कूचा ब कूचा उनके सर को घुमाया गया है। यही मुमासलत और यही सिफत इमाम हुसैन के लिए भी कि जब उनके सर को कलम किया गया है तो दर बदर फिराया गया। एक मुमासलत और बयान की गई कि जब जनाब यहिया को कत्ल किया गया तो तश्त में रख करके सर लाया गया था बादशाह के सामने, और वो उस सर की बेअदबी कर रहा था, उस सर की बेहुरमती कर रहा था। यही सिफत और यही चीज़ हमें इमाम हुसैन के हवाले से भी नज़र आती है कि जब इमाम हुसैन का सर कलम किया गया तो तश्त तला में सर रख कर के लाया गया था। यजीद लकड़ी से और एक चूप से और एक लकड़ी से और एक डंडी से इमाम हुसैन के होठों की बेअदबी कर रहा था। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। हाँ, बस इतना मैं कहना चाहूँगा कि बेशक ये सारी मुमासलतें यहिया और जनाब इमाम हुसैन में पाई जाती हैं, लेकिन एक बुनियादी फ़र्क के साथ कि जब यहिया को कत्ल किया गया तो प्यासे नहीं थे, हलक में कांटे नहीं पड़े हुए थे, पूरा घर नहीं लुटाया गया था। जब जनाब यहिया को कत्ल कर दिया गया तो उनके अहल हरम की बेहुरमती नहीं की गई, उनके बच्चों के कालों पर तमाचे नहीं मारे गए, उन्हें प्यासा नहीं रखा गया। लेकिन जब हुसैन को कत्ल किया गया है तो हुसैन के बच्चों के गालों पर तमाचे मारे गए, जब हुसैन को कत्ल किया गया तो हुसैन प्यासे थे, तशना दहन थे, हलक सूखा हुआ था, हलकों में हलक में कांटे पड़े हुए थे। इस आलम में इमाम हुसैन को शहीद किया गया। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। खुदा वंदे आलम किसी गम में न रुलाए सिवाय गम अहले बैत के। आज 6 मुहर्रम की तारीख है और आज की तारीख हमने मंसूब कर रखी है हुसैन के लाल शहजादे अली अकबर से। कितना बड़ा इम्तिहान दिया है इमाम हुसैन ने जनाब अली अपनी शहादत से पहले जनाब अली अकबर की शहादत का। कौन अली अकबर? इतना महबूब थे जनाब अली अकबर कि जब हाथों को जोड़ के जनाब अली अकबर खिदमत में हाजिर हुए, बाबा मुझे मरने की इजाजत दीजिए, बाबा अब आपकी मुसीबतें मुझसे देखी नहीं जाती, तो इमाम फरमाते हैं मेरे लाल मैं तुम्हें मरने की इजाजत दूं तो कैसे दूं, मैं तुम्हें कैसे मरने की इजाजत दूं, तुम मेरे नाना के मुशाबे हो रफ्तार में, गुफ्तार में, किरदार में। जब भी मैं अपने नाना को देखने का मुश्ताक होता था तो तुम्हारे चेहरे को देख लिया करता था। ए मेरे लाल मैं तुम्हें मरने की इजाजत दूं तो कैसे दूं? कहा बाबा मुझे इजाजत दीजिए इसलिए कि अब मुसीबतें आपकी देखी नहीं जाती, अब मुसीबतें आपकी देखी नहीं जाती। इमाम आवाज देते हैं मेरे लाल तुमको तुम्हारी फूफी ने पाला है, जाओ अपनी फूफी से इजाजत लो, अगर फूफी इजाजत दे देती है तो मैं तुम्हें ना रोकूंगा। हाथों को जोड़े हुए शहजादी जैनब की खिदमत में हाजिर हुए, अपने घुटनों को जमीन पर रख करके एहतराम से बैठ जाते हैं और एक मर्तबा गर्दन झुका के आवाज देते हैं, ए फूफी अम्मा अली अकबर ने आज तक आपसे कोई सवाल नहीं किया, ए फूफी अम्मा अली अकबर ने आपसे कोई फरमाइश नहीं की, ए फूफी अम्मा अली अकबर ने आपसे कभी कुछ नहीं मांगा, लेकिन आज अली अकबर आपसे सवाल करना चाहता है, आपसे कुछ मांगना चाहता है। कहे मेरे लाल कहो क्या मांगना चाहते हो? अरे तुम तो जानते हो कि हम बेवतन हैं, हम गरीब हैं, अरे घर में में पानी भी नहीं है, छोटे छोटे बच्चे अल्लाह तश की सदा बुलंद कर रहे हैं, काफू भी अम्मा बस मुझे अपने बाबा से मरने की इजाजत दिलवा दीजिए। आप सोचिए किसी माँ से और किसी फूफी से एक जवान बेटा आकर के कहे कि मुझे मरने की इजाजत दिलवा दीजिए, माँ के दिल पे क्या बीतेगी, फूफी के दिल पे क्या बीतेगी? अजब नहीं कि ज़ैनब ने कहा मेरे लाल मेरी तो तमन्ना थी कि मैं तुम्हारे चेहरे पे तुम्हारे सर पे सेहरा देखती, मुझे क्या मालूम था कि एक वक्त ऐसा भी आएगा कि तुम्हें मरने की इजाजत देनी पड़ेगी। जज़ाकुम रब्बुकुम। इजाज़त मिली शहजादी ज़ैनब से, आए बाप की खिदमत में खुशी खुशी, कहा बाबा फूफी ने मुझे इजाजत दे दीजिए, अब मुझे आप भी इजाजत दे दीजिए। इमाम ने सर पे नबी का अमामा रखा,
दोष पे नबी की रिधा उड़ाई, कबा पे नहाया, पाँव में नबी की नालें दी, नबी के घोड़े पे सवार किया, और जब सवार कर चुके कहा जाओ मेरे लाल खुदा हाफिज़ व नासिर। अब आप देखिए बाप की मोहब्बत है वो एक ऐसी फीलिंग, वो एक ऐसा एहसास है कि जो सिर्फ वही महसूस कर सकता है कि जो साहिब औलाद हो। ये फीलिंग और ये एहसास सिर्फ वही कर सकता है कि जो साहिब औलाद हो, जिसका जवान बेटा हो, वो महसूस कर सकता है। घोड़े पे सवार किया, हुसैन जानते हैं कि अब अली अकबर को जिंदा देखना हुसैन को नसीब ना होगा, मेरा लाल मख्तल में जा रहा है, अभी सीने पे बर्छी का फल लगेगा, मेरा लाल करबला की जमीन पे दम तोड़ता हुआ नजर आएगा, अली अकबर अभी कुछ ही दूर गए होंगे कि दफतन कानों में कदमों की चाप सुनाई दी, कोई पीछे पीछे आ रहा। अब जब पलट के देखा तो बूढ़ा बाप गिरता पड़ता हुआ बेटे के पीछे पीछे चला आ रहा, घोड़े से कूद पड़े जनाबी अली अकबर, हाथों को जोड़े हुए बाप की खिदमत में हाजिर हुए। बाबा आप तो मुझे रुखसत कर चुके थे, फिर मेरे पीछे आने का सबब क्या है? कहे मेरे लाल काश तुम भी साहिबे औलाद होते तो तुम्हें पता होता कि बाप की मोहब्बत क्या है, अरे बाप की शफकत क्या है। अलगरज इजाजत मिली, रुखसत हुए, मैदान करबला में आए। लो अजीजो अली अकबर जंग कर रहे हैं, एक एक को तहे तेह कर रहे, दाद शुजात ले रहे हैं मौलाए कायनात से, लोगों को खैबर और खंदक का मारे का याद दिला रहे हैं। लड़ते लड़ते आप देखिए कि बहुत कम औलादें ऐसी होती हैं कि जिनको बाप की मुसीबत का एहसास हो, जिन्हें बाप की मुसीबत का एहसास हो कि मेरा बाप किस मुसीबत में है, किस परेशानी में है, किन मुश्किलात में घिरा हुआ है। ये बहुत कम खुश नसीब है वो बाप कि जिन्हें ऐसी औलाद अल्लाह ने दी है कि जो उनकी मुश्किलात और परेशानियों को समझ सके। अजीजो एक जिम्मेदारी बाप ने अदा की कि अपने कलेजे को संभाला, दूसरी जिम्मेदारी बेटा अदा कर रहा है। मैदान करबला में लड़ते लड़ते एक मौका वो भी आया कि जब जमीन की तरफ चले। अजीजो जो भी घोड़े से जमीन पे गिरा है जख्मी होके, उसने हुसैन को पुकारा है, किसी ने कहा मौला मदद को आओ, किसी ने कहा चचा मदद को आओ, किसी ने कहा मामू मदद को आओ, लेकिन अजीजो जब हुसैन का ये लाल घोड़े से जमीन की तरफ चला तो सबने इमाम को सलाम करके बुलाया है, अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या अम्मा। लेकिन अली अकबर जब घोड़े से जमीन की तरफ चले तो सलाम नहीं किया, बल्कि जवाब सलाम दिया, वालेकुम सलाम या बता, ए बाबा सलाम नहीं कर रहा हूं, जवाब सलाम दे रहा हूं, इसलिए कि मैं जानता हूं कि इससे पहले जो भी घोड़े से जमीन पे गिरता था, आप उसके जनाजे पे, उसके लाशे पे आते थे, तो मैं आपके साथ हुआ करता था, लेकिन अब मैं घोड़े से जमीन पे आ रहा हूं, अरे कौन होगा कि जो आपके हमरा मेरे लाशे पे आएगा। अरे बूढ़ा बाप जवान बेटे को एड़िया रगड़ते हुए नहीं देख सकता, लिहाजा बाबा बस अपनी जगह बैठे रहो, मेरा सलाम कबूल कर लो। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। मैं गुफ्तगू ख़त्म कर देता, आखिरी मंजिल है, बस एक छोटा सा मसाइब का फकरा और आपकी जहमत तमाम। इधर आवाज बुलंद हुई, हुसैन अपना फरीजा जानते हैं, एक बाप हैं, एक इमाम हैं, हर एक के लाशे पे पहुंचे, कैसे मुमकिन है कि अली अकबर के लाशे पे ना आते। लेकिन जब चले हैं जनाब इमाम हुसैन तो हमीद इब्ने मुस्लिम कहता अजीब मंजर था, हुसैन उठे कमर को संभाले हुए और एक मरतबा आगे बढ़े तो कभी दाहिने जाते हैं, कभी बाएं जाते हैं, दाहिने जाते हैं ठोकर लगती है गिर जाते हैं, फिर खड़े होते हैं, हुसैन आगे बढ़ते हैं, बाईं तरफ चले जाते हैं, फिर ठोकर लगती है गिर जाते हैं। आखिर में हुसैन ने आवाज दी है मेरे लाल अली अकबर मुझे पुकारते रहो ताकि मैं तुम्हारी आवाज के सहारे तुम तक पहुंच सकूं, इसलिए कि तुम्हारे मरने ने मेरी आंखों की बिनाई छीन ली, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। पहुंचे लाल पे लाश जनाब अली अकबर के पास, अब जो पहुंचे तो क्या देखा कि एक सुर्ख चादर है, एक चादर है कि जो जनाब अली अकबर के ऊपर पड़ी हुई है। अब करीब पहुंचे तो क्या देखा कि एक फूफी है कि जो भतीजे की लाश लिपटी हुई बहन कर रही है। ए मेरे लाल अली अकबर, अच्छा मुझे नहीं मालूम था, यह दिन भी देखना पड़ेगा कि मेरी गोदी का पाला जवान अली अकबर जमीन करबला पे रगड़ रहा हो। हाँ
मरीज हुसैन बेटे का गम भूल गए, वो गैरत हुसैनी बेदार हो गई, अबा का फौरन साया किया, ए ज़ैनब अरे अभी हुसैन जिंदा है, खैमे में वापस चलो, अबा का साया करके ज़ैनब को खैमे में वापस लाए। मैं हाथों को जोड़ के अर्ज करूंगा मौला अरे इतना एहतमाम, ज़ैनब बाहर निकल आई खैमे से तो बेटे का गम भूल गए, लेकिन जरा बाद असर आके देखो यही ज़ैनब है कि चल से चादर छीनी जा रही है, दयार बदयार बेबक न हो चादर फिराया जा रहा है, मुनादी निदा दे रहा है हाज़ी सबा मिम्बनाते रसूलिल्लाह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन वसयअलमु लज़ीना ज़लमु अय्यु मुनक़लिबिन यनक़लिबून। اللهم بحق محمد وانت المحمود وبحق علي وانت العلا وبحق فاطمة وانت فاطر السماوات وبحق الحسن وانت المحسن وبحق الحسين وانت قديم الاحسان وبحق ائمة التسعة الطاهرين من ذرية حسين عليه السلام। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب عاملنا بفضلك ولا تعاملنا بعدلك اللهم لن قتلت الحسين واولاده وثابه।